हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और आज जी ब्लॉग में आप सुबह ही देख रहे होंगे कि कॉफ़ी बन रही है। तो ये कॉफ़ी जो है ना, ये तैयबा के ही काम है। ये सारी जो ये करती हैं, इन्हीं को अच्छा लगता है इस तरह का नाश्ता करना। और इसके साथ इसके भाइयों को, क्योंकि मैं मेरे हस्बैंड सिंपल नाश्ता करते हैं और सुबह कर चुके होते हैं। हम लोग इतना हैवी नहीं लेते। और बच्चों को ये होता है कि थोड़ा लेट उठते हैं ना, तो वो उन्हें अच्छा लग रहा होता है कि आपस में एक दूसरे के लिए इस तरह की चीज़ें बना लें। ख़ासतौर पर जब तैयबा बनाती है तो भाई भी उसके इंजॉय करते हैं और मज़े लेके खाते हैं। तो मैंने ये सोचा चलो इनको कर लेने देते हैं, ये अपना काम करते रहे। बस मुझे ये होता है जब आप कर लो तो उसे समेट के साफ़ सुथरा करके रख भी दो। यहाँ मज़ेदार सी इसकी कॉफ़ी तैयार हो गई थी। इसके साथ इसने और भी बहुत कुछ तैयार करना था। और आज कुछ ये भी था कि मेरे हस्बैंड ने थोड़ा लेट आना था ऑफिस से, तो मुझे बता के गए थे, कहने लगे हो सकता है मैं लेट आ जाऊँ या तो जल्दी भी आ जाऊँ, कुछ कह नहीं सकता, मैं तुम्हें मैसेज कर दूँगा। मैंने कहा चले ठीक है। मैं थोड़ा रिलैक्स थी। मैंने कहा चलो जी खाना थोड़ा लेट भी बनाना पड़ेगा, लंच वंच तो मैं लेट बना लूँगी। जब मुझे मैसेज आया ना कि जी मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाएगा, मैंने कहा छोड़ो इन्हें तो टाइम लग जाएगा, हम ऐसा करते हैं कोई सरप्राइज़ प्लान कर लेते हैं, कहीं मतलब बच्चों को कुछ ले जाते हैं या कुछ कर लेते हैं। मगर फिर मैं लग गई दूसरे कामों में और साथ में मतलब मैंने ये सोचा कि खाना दोपहर का बना नहीं रही हूँ, मैं नाश्ता वाश्ता, बच्चे लेट कर रहे थे, मैंने कहा मैं फ़्रूट खा लेती हूँ। और फिर इतना ही अभी चल रहा था हमारा, तो जो हमारी नाया साहिबा है ना, उन्होंने शो डालना शुरू कर दिया कि मुझे भी बाई जाना है, बाबा बाई गए मुझे भी बाई जाना है, बाई बाई बाई, यही चल रहा था मेरे घर में। अब मेरी समझ में नहीं आ रहा था उसे कैसे हैंडल करूँ। मैंने फिर खैर अहमद से कहा कि हम ऐसा करते हैं, इसे पोडियम में ले जाते हैं। ये पोडियम हमारे यहाँ पर ही है, घूम सकते हैं आप, वॉक कर सकते हैं, खेलने का प्ले एरिया है बच्चों का। तो मैंने सोचा कि हम इसे इतने, जब से ये हुई है इससे मैं लेके नहीं गई हूँ। वैसे ये 6-7 महीने से तो वैसे भी वायरस का मसला है, तो हम वैसे ही नहीं उतरे। तो खैर हमने ये सोचा कि भी प्लान किया इसे ले जाते हैं। मैंने हमसे कहा तुम गाड़ी में से ऐसा करो स्ट्रॉलर निकाल लाओ, तो मैं इसे उसमें बिठा के ले जाऊँगी, ताकि ये कि वो नीचे उतर के किसी चीज़ों को टच ना लगाए ना। तो अगर बच्चे वगैरह हुए, रश हुआ, तो हम इस तरह कर लेंगे। खैर फिर हम नीचे गए तो वहाँ से एक पैकेज भी इसका आया हुआ था अला का, वो ले आए। So guys, Ala ordered a new mouse. Yes. And that just came in, so we're going to be opening that up. Yep. And I really wants to go outside. That was a perfect car. Yeah. Is it for Anaya? Whoa. Here's the mouse. It's a Fantech VX7. Well, Crypto VX7. Is how the mouse looks. That's unboxing, I guess. Is it like the same one you had before? No, sorry. There we go. That's how the mouse. Excuse me? Does Anaya want it? Mm-hmm. Anaya, what is that? Nice size. Is it nice? Yeah, it's always got a nice size. Yeah. And now it has a braided cable over here. Oh, that's great. Now we need to take Anaya bye. Bye. Is it nice? Yeah, really nice. Hey, Naya, me. Anaya, is it nice? Anaya, me. Four wheel. It's hard to press down. Here's the left mouse button. Right side. Oh, that's great. Nice mouse. Okay, are you happy? Yes. Anaya, are you happy? Oh, they're putting Anaya in a box. Here you go. This is Anaya in a box. Aww. You look so cute. She fits in any box possible. Like, send us a box, we'll fit an eye in it. बॉक्स में फिट हो जाती हो आप, इतनी छोटा सा चूचू हमारा About to break. अनाया। चलिए अब इसका मतलब है कि इसको बोल करो मुझे, मतलब इसमें सैर करवाओ, घुमाओ फिराओ इस बॉक्स में। अब बंद करने वाले हो, उठ जाओ चलो। कैट माओ। फाइनली अनाया की स्ट्रॉलर आ गई, इसे वॉक पे जाना था। इतना तंग किया हुआ है कि बस बाय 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 जाना है। तो मैडम साहब देखें रेडी बाय। She couldn't stop saying bye, so we decided to take her to the podium downstairs. मूड अच्छा हो जाएगा। And we are going to Yeah, we are coming. We are going to take our pet on a walk. Let's go. फुल कपड़े बनाए हैं इसलिए कि आपको पता है कि जब कहीं इस तरह की जगह पे जाओ तो थोड़ा इंसिडेंट वगैरह का भी होता है। Where are we going, Anaya? Oh my god. Are you happy? Yeah.
No? Yeah. We are taking Anaya on a walk for the first time. We have never taken Anaya here. यहाँ पर है प्ले एरिया भी है, सब कुछ है, मगर ये है कि आजकल जब से बंद किया है इन्होंने वायरस की वजह से, और हम लोग लेकर भी नहीं आते थे। अभी भी देख लो इतना रश नहीं है, बच्चे उतरते हैं खेलने के लिए मगर इस वक्त नहीं, तो ये ज़िद काफ़ी कर रहे हैं इनके लिए, इसलिए लेकर आई हूँ मैं। We took her out on a time where nobody is there, so Anaya can enjoy. Look at her. Do you like it? You miss Baba? बाबा नहीं आए हैं। आप ये देखें, ये सब लॉक किया हुआ है प्ले एरिया, Everything's closed. अभी तक नहीं खुला है, और यहाँ पर अभी वैसे भी We took a few pictures of Anaya for her mini photo shoot, and I'm walking backwards so that I can film this. It's pretty dark here, so we can't take pictures here, but there's an area over there somewhere where it is very pretty and there's a lot of flowers, so I'm gonna take pictures there. We just took pictures over here and now we are taking some here. I'm going to put some of the pictures on the screen, and you can also follow Anaya on Instagram at Anaya Show. Anaya really likes the birds. Say hi to the birds, Anaya. Say hi, bird. Anaya is really enjoying herself today. She sees a lot of birds and she really likes birds because she sees them out the window in the house as well. Aww. Are they your friends? Hmm? Yeah? Aww. Can you show everyone your shoes? They're duck shoes and they squeak. अनाया, वेयर इज योर मास्क? मास्क नहीं पहना आपने? ओह माय गॉड, अब कहाँ है अपना मास्क? है आपका? पापा को बताओ। What happened, Anaya? ओह, मास्क नहीं You है। want Mama to pick her up, pick you up, pick her up? Anaya is dressed perfectly for the occasion. Look at her clothes. फ्लावर, बर्ड एंड डक। ओह, ओके, चलें घर चलें? चलो। Bird. Anaya loves birds. There's so many there. The camera is so out of focus, so I'm so sorry for that. But we're going to go home now. Can you climb a stair, Anaya? Oh wow! She did it! So we're going to go back home. The lift is here. I pressed the 20th floor because we used to live there, but now we don't. I'm not going to show you which floor we live on now, but I pressed the wrong floor. तो जी, जिस तरह आपने वीडियो का टाइटल भी पढ़ा और सरप्राइज़ प्लान भी देखा था, सरप्राइज़ जो था वो मेरे हस्बैंड के लिए था। मैंने उनके लिए बहुत स्पेशल सा खाना तैयार किया था। तो मैं ये गोला मसाला कबाब बना रही थी। मैंने ये सोचा कि जल्दी से कुछ अच्छा सा खाना बना देती हूँ जो कि उन्हें अच्छा लगे। उसके लिए मैंने सबसे पहले प्याज ले लिए थे, और प्याज मैंने 3 अदद लिए थे, चॉप कर लिए थे, और साथ ही उन्हें मैंने थोड़ा सा ब्राउन करने दिया। उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाला, साथ में हमने ले लिए थे टमाटर, और टमाटर भी आप 3 से 4 अदद लेंगे, और साथ ही इसमें नमक, मिर्च, गरम मसाला और हल्दी वगैरह डाल के अच्छे से भून लें। और इसे हमें बहुत ज़्यादा जो है ना ब्लेंड करना है, और ना बहुत ज़्यादा जो है ना मोटे मोटे पीसेस रखने हैं। हल्का सा जैसे होता है ना मिक्स मसाला, इस तरह करना है। बीच में दही डाल देंगे 2 चम्मच भर के, और इसे अच्छे से भून लेंगे मसाले को। साथ ही हम जो इसके कबाब तैयार करेंगे, तो कबाब के अंदर भी हमारे जाएगा बेसन 1 चम्मच, दही 2 चम्मच, और लाल मिर्च, नमक, पिसी हुई मिर्चें, कुटी हुई मिर्चें, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, और साथ में आप इसमें आमचूर पाउडर डाल सकते हैं, गरम मसाला डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स करें और कबाब बनाएं, और यहाँ पर फ्राई करके अलहदा से उसी मसाले में आप ऐड कर देंगे। यहाँ देखिए मैं ऐसा जो है इन कबाबों को टर्न कर रही हूँ बना के। और मैंने यहाँ चिकन के बनाए थे, आप चाहें तो इसे बीफ से बना सकते हैं, मटन से बना सकते हैं। बहुत मज़ेदार बनते हैं ये। और इस तरह की चीज़ों से यही होता है कि थोड़ा सा खाने का जो है ना टेस्ट चेंज हो जाने की वजह से घर का बिल्कुल इन्वायरमेंट चेंज हो जाता है। लोग सब इंजॉय
एंजॉय करके खाते हैं। तो मैं साथ साथ फ्राई कर रही थी और साथ साथ मसाले में से डाल रही थी, क्योंकि मसाला तकरीबन कुक हो चुका था मेरा। तो बहुत आसान है, बड़ा झटपट से बन जाता है। आप चाहे तो सादा कीमा भी बना के रख सकते थे, तो मैंने ये नहीं सोचा। मैंने सोचा कि जी थोड़ा सा चेंज करती हूँ, आज अच्छा लगेगा, हस्बैंड भी खुश हो जाएंगे। और जब बाहर से आते हैं ना थके हुए, तो अच्छा लगता है। स्पेशली ये कि जिन लोगों को बाहर खाने की आदत ना हो, उन्हें इस तरह का खाना घर में इतने मतलब देर भूखे रहने के बाद बहुत ही मज़ेदार लग रहा होता है। तो इनकी आदत है कि बाहर से खाना वगैरह इस तरह का लेके खाते नहीं है मेरे हस्बैंड की। तो मैं भी मतलब मुझे भी बहुत ज़्यादा होता है कि जब यहाँ आए तो इनके लिए मैं कुछ स्पेशल बना के रखूँ। खैर मैंने इसके साथ ही आप देख लें इस तरह गार्निश कर लिया था, प्याज के साथ, हरी मिर्च और हरा धनिया के साथ। साथ मैं इस पर कोयले का धुआं दे रही थी, क्योंकि धुआं देने से इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हो जाता है। और उसके बाद मैंने इसे कवर करके रख दिया। साथ ही जिस तरह इनकी कॉल आई तो मैं उसके साथ हल्के पराठे बना रही थी। मैं कहा चले जी अब खाना तो हमारा रेडी हो जाएगा। इसे फिर मैंने इस तरह से सर्व किया, बहुत मज़ेदार बना था। अगर आप लोग को भी ट्राई करना है तो आप रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। और गोला कबाब की रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। आप वहाँ से भी वो उठा के ट्राई कर सकते हैं फुल रेसिपी, और साथ मसाला ऐड कर लें, तो ये आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो अगर आपने ये रेसिपी पहले भी ट्राई की हो या आप बनाएं तो इसे ज़रूर मुझे सेंड करिएगा। इंशाल्लाह वो पिक्चर मैं इंस्टाग्राम पे शेयर कर दूँगी। और इस तरह ये है कि आप लोग भी उस पिक्चर को देख सकेंगे, एंजॉय करेंगे। और यहाँ तक ही था मेरा आज का व्लॉग। अगर आज का व्लॉग मेरा पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल का आइकॉन ज़रूर प्रेस करें और अपना रखें बहुत ख्याल। इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में। मेरे व्लॉग्स देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय।